तो आप लोगों का हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज मेरे पास आईटेल का फिर से एक सेट आया है। इसमें वही दिक्कत है, चार्जिंग कनेक्ट होती है फिर हट जाती है। मतलब चार्जिंग जो पिन होती है ना, वो घिस चुकी है, पूरी तरीके से वर्क नहीं कर रहा है। तो हम इसमें चार्जिंग जैक डाल के दिखाएंगे आपको किस तरीके से डालते हैं और सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है चार्जिंग जैक डालने का, जो कि केयर जैसे हम सेट नया खरीदते हैं तो उसके साथ जेनुअन जैक आता है। उसी तरीके से मैं आपको आज दिखाता हूँ कि जैक किस तरीके से डालते हैं और बिल्कुल प्रॉपर जेनुअन तरीके से। तो दोस्तों, हमारी वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो हम आपको आज बताते हैं कि चार्जिंग जैक किस तरीके से डालते हैं। सबसे पहले सेट को खोलते हैं। तो थोड़ा सा दोस्तों, अब हम इसको सेट को खोलते हैं पेचकस की सहायता से इस तरीके से। तो दोस्तों, इसमें एक ही पेज था क्योंकि पहले ही खुलवाया है, बट पूरी तरह से नहीं खुला है सेट, इसलिए एक ही पेज था। तो हम उंगली नाखून की सहायता से इसका बैक पैनल भी हटा देंगे। बैक कवर तो हटा ही दिया। इसका ये हड्डी होती है मोबाइल की, वो भी नाखून की सहायता से अलग करेंगे। इस तरीके से आप देख सकते हो, ये हो गई। और इसी तरीके से इसको जो मदरबोर्ड होता है ना अपना, ये इस मदरबोर्ड को भी बाहर निकालेंगे और इसको थोड़ी सुई या चिमटी की सहायता से इसका जो रिंगर लगा फंसा होता है, तो वहाँ पे एक ब्लैक कलर की प्लेट होती है, उसको हटाएंगे। उसके बाद रिंगर को हटाते हैं। इस तरीके से आप देख सकते हो। तो हमने ये बाहर निकाल दिया है दोस्तों। इस तरीके से ये हमने बाहर निकाल दिया। तो दोस्तों, ये हमारा चार्जिंग जैक है, आप देख सकते हो जेन्युइन जैक है, जो सेट के साथ आता है वही जैक है। आपको दिखाई भी दे रहा होगा, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। देखो दोस्तों, आपको नज़र आ रहा होगा, वो जैक है जो सेट के साथ आया है। अब मैं इसको निकाल के सेम ऐसा ही जेन्युइन जैक आपको डाल के दिखाता हूँ, और कैसे डालता हूँ ये भी आपको बताऊँगा। सबसे पहले क्या करना होगा, सेट को खोलने के बाद जैक डालने से पहले आपको इस कीपैड पत्ता को हटाना होता है, क्योंकि कभी कभार ये मिस्टेक हो जाती है, ध्यान नहीं दे पाते हैं, तो कीपैड पत्ता हॉट गन की सहायता से जल जाता है। जब हॉट गन चलाएंगे चार्जिंग जैक के लिए तो ध्यान नहीं दे पाते कि नीचे पे कीपैड पत्ता लगाया या नहीं लगाया, तो फिर वो जल जाता है, तो दिक्कत हो जाती है। तो दोस्तों, सबसे पहले कीपैड पत्ता को हटा लेंगे। हटाने के बाद आप देख सकते हो इस चार्जिंग जैक को हम हॉट गन की सहायता से बाहर निकालेंगे। तो आप दोस्तों हमारी वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो हम इसको अभी निकाल के दिखाते हैं, उसके बाद आपको चेक करके दिखाएंगे सेट तो जैक कैसा पड़ा कैसा नहीं पड़ा। दोस्तों, हॉट गन चलाने से पहले अपना जो नया जैक होता है, इसको हम निकाल के इसमें थोड़ा पेस्ट लगा लेंगे, क्योंकि पेस्ट लगाने से हमारा जो शोल्डर होता है वो अच्छी तरीके से पकड़ करता है। तो हम इस पर सबसे पहले पेस्ट लगाएंगे। दोस्तों, इस तरीके से हम पेस्ट लगा लेते हैं। तो दोस्तों, हमारी वीडियो में लास्ट तक आप बने रहिए। वीडियो को लास्ट तक देखें, तभी आपको पता चलेगा हमने कैसे कैसे क्या क्या किया और चार्जिंग जैक किस तरीके से निकाला और फिर कैसे लगाया। तो दोस्तों, इस तरीके से हम पेस्ट लगा लेंगे तो क्या होगा, हमारा शोल्डर अच्छी तरीके से पकड़ करेगा ये। तो दोस्तों, हमने इस पर पहले से इसलिए लगा लिया कि जब हम हॉट गन चलाएँगे जैक हटाने के बाद तुरंत दूसरा लगा देंगे, क्योंकि तुरंत लग जाएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि हीट तो है ही है, फिर दोबारा हीट करना पड़ेगा। तो इसलिए हम पहले से तैयार रखेंगे। तो हॉट गन की सहायता से इसको हटाएंगे, फिर उसके बाद दूसरा लगाते हैं। इस तरीके से हम हॉट गन की सहायता से चार्जिंग जैक हटा लेंगे। आप देख सकते हो हमारा जो ये हो चुका है। देखो दोस्तों, ये जैक हटा दिया है। और इस तरीके से ये हमारा जैक है, जो इस जैक को भी अभी हम लगाएंगे। आप देख सकते हो हमारी वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो दोस्तों, अब हम इसको लगाएंगे इस तरीके से और हॉट गन चला देगा, आपको ये जैक लग जाएगा। अब दोस्तों, इस तरीके से
चुका है। अब थोड़ा इसको क्या करेंगे, वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद हम आपको चार्जिंग चेक करके दिखाते हैं कि हमारा जैक चार्जिंग कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो दोस्तों ये इस तरीके से हम इसको वॉश भी करेंगे। इस तरीके से देख सकते हैं। इससे क्या होता है, जो पेस्ट वगैरह होती है, मैंने काफ़ी बार आपको बता चुका हूँ, तो पेस्ट हट जाती है तो हमारा जो चार्जिंग जैक है वो अच्छा वर्क करता है। इसलिए मैं इसको वॉश करता हूँ। दोस्तों कोई कंप्लेंट नहीं मिलती है मुझे आगे के लिए कि हमारा जैक काम नहीं कर रहा सही तरीके से, कि चार्जिंग स्पीड बहुत कम है या कनेक्ट करने में दिक्कत हो रही है। ऐसा कुछ नहीं होता है। चार्जिंग जैक बहुत अच्छा वर्क करता है वॉश करने के बाद आप यूज़ करोगे तो दोस्तों इस तरीके से ये हो चुका है। अब हॉट गन की सहायता से इसको थोड़ा छुपा लेंगे। इस तरीके से आप देख सकते हो। तो दोस्तों ये हमारा सूख चुका है। अब हम इसको कीपैड पत्थर लगाने के बाद आपको चेक करके दिखाएंगे। तरीके से हमने ये लगा लिया है और इसको हमने इसमें भी लगा के देख लेते हैं वैसे काम करेगा। चाहते तो हम पैसे भी देख सकते थे, बट हमें इसमें पुराने फांस के चेक कर लेंगे। तो हमारा उम्मीद है कि हमारा जो जैक डाला है हमारा प्रॉपर तरीके से काम करेगा, क्योंकि मेरे साथ ऐसा कभी हुआ नहीं है कि जैक डालने में काम ना करे। तो दोस्तों ये हमारा हो गया। अब हम आपको चेक करके दिखाते हैं चार्जर लगा के। तो दोस्तों हम चार्जर लगा के दिखाते हैं अभी आपको, आप देख सकते इस तरीके से मैंने चार्जिंग लगा दी है। देखते हैं हमारा क्या चार्जिंग होता है। देखो दोस्तों हमारा प्रॉपर तरीके से चार्जिंग जैक वर्क कर रहा है जैसे करता है जेन्युइन उस तरीके से। तो दोस्तों हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।